अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। आई होप बिल्कुल ठीक हैं, खुश हैं, मज़े में हैं। और आज मैं आप सबकी बहुत ज़्यादा फरमाइश पे लेके आई हूँ बटर चिकन। और ये रेस्टोरेंट से बेटर बनता है, यकीन करें, बहुत अच्छा बनता है और आपको बहुत पसंद आएगा। सो फ़िलहाल तो मैं बना रही हूँ शामी कबाब, जिसके लिए मैंने 1 केजी कीमा ले लिया था। ये है मटन का कीमा। और साथ में मैंने लिया है दाल, जो है वो आधा किलो मैंने लिया और उसको मैंने बस वॉश किया था, भिगो के मैंने नहीं रखा। इसमें मैंने डाल दिया है 1 बे लीफ और ऐसे हाफ सी टीस्पून मैंने इसके अंदर दालचीनी डाल दी है और 4 इलायची हरी डाल दी हैं और 8 से 10 लौंग डाल दिए हैं। 1 टीस्पून फुल जो है वो मैंने काली मिर्च की डाल दी है और 2 जो ब्लैक इलायची थी वो डाल दी है। और ये जो स्टार एनीस था वो मैंने 1 डाला है और अब तकरीबन 6 से 7 जो लहसुन के जवे हैं वो डाल दिए और साथ में अब मैं डाल दूँगी अदरक। ये जो मैं शामी कबाब बना रही हूँ इसमें कोई ख़ास क्वांटिटी नहीं होती है, बस अंदाज़े से मैं डालती हूँ। अब इसमें मैंने सॉल्ट डाल दिया है और रेड चिली पाउडर और साथ में मैंने डाल दी है हल्दी। ये सारी चीज़ें अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लें। और ये मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर और ये है गरम मसाला। धनिया पाउडर मैंने ऐसे समझ लें कि फुल टेबलस्पून डाला है और जो गरम मसाला पाउडर है वो हाफ़ टेबलस्पून और साथ में ये मैंने थोड़ी सी रेड चिली पाउडर भी रेड चिली फ्लेक्स डाल दिए। बस अब इसको मैंने बॉयल होने दिया था। बॉयल होने के बाद अब इसको मैं जो प्रेशर कुकर है उसको ऑन कर दूँगी और इसको मैं प्रेशर दे लूँगी तकरीबन 15 to 20 मिनट्स। पानी मैंने इतना डाल दिया था कि ये दाल और कीमा जो है वो कवर हो। और अब मैं जिंजर गार्लिक जो है वो ग्रेट कर रही हूँ और इस वाले ग्रेटर से जो है वो जिंजर तो बिल्कुल पेस्ट बन जाता है, लेकिन जो गार्लिक है ना उसके छोटे छोटे से जैसे होता है कि थ्रेड टाइप जो उसके रेशे से बनते हैं, तो वो मैंने फिर दूसरा ग्रेटर ले लिया। ये आप मुझसे पूछते हैं मैंने कहाँ से ये सारी एक्सेसरीज़ ली हैं ग्रेटर वाली, तो ये मैंने अबाउट 4-5 ईयर्स पहले लूलू से लिया था, इसलिए मैं अब आपको एग्जैक्ट इसकी बता नहीं सकती लोकेशन के कहाँ से मिलेगा। और ये अब मैं ले रही हूँ चिकन। और ये रेसिपी ना 1 केजी चिकन की है ना हाफ़ केजी चिकन की, ये 600 ग्राम्स चिकन की है। ये मैंने पता नहीं कब से रेसिपी संभाली हुई है और 500 ग्राम्स या 1 केजी इस तरह से हो तो ज़रा आसानी रहती है, लेकिन इस जो रेसिपी में इसी तरह ही रेसिपी थी, तो तब से मैं इतना सा ही बनाती हूँ। अगर डबल करना हो तो 1200 ग्राम्स लेती हूँ, 1 केजी नहीं लेती, क्योंकि फिर स्पाइस वगैरह जब डिफरेंट हो जाती है तो फिर या तो बहुत स्ट्रॉन्ग स्पाइस हो जाती है, बहुत कम हो जाती है। तो आप भी 600 ग्राम्स ही लीजिएगा। और अब मैं इसके इतनी छोटी से स्क्वायर्स बना रही हूँ कि जो बिल्कुल बाइट साइज़ होते हैं, ताकि एक नवाले में एक ही पीस आ जाए। और उससे पहले मैंने इसको पाउंड कर लिया था। हमेशा की तरह दोबारा बताना चाहूँगी, अगर किसने मेरी पहले वीडियोस नहीं देखी, कि चिकन को पाउंड करने से वो बहुत ही सॉफ्ट और सक्यूलेंट सा बनता है। और इसमें मैंने डाल दिया है सॉल्ट। ये सब इंग्रेडिएंट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और उसके अलावा डाल दिया है मैंने चिली पाउडर। और अब मैं इसमें डाल दूँगी जिंजर और गार्लिक पेस्ट। थोड़ी सी मैंने बचा के रख ली है नेक्स्ट जो ग्रेवी बनाऊंगी उसके लिए। और ये बस इसकी इतनी सिंपल सी मैरिनेशन है और बस मिक्स करके इसको मैं आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी। तब तक मैं बाकी चीज़ों की प्रिपरेशन शुरू कर दूँगी। और अब मेरे पास है यहाँ पे टमाटर और अनियन 2 बड़े मैंने ले लिए, जितना मैक्सिमम बड़ा साइज़ आपके पास वो 2 प्याज आपने लेने हैं। और जो टमाटर हैं वो भी आपने 600 ग्राम्स ही लेने हैं। इंग्रेडिएंट्स जो है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी सारे। और ये मेरे बच्चे आ रहे हैं टमाटो लेने के लिए इनको बहुत पसंद है। ये प्याज और टमाटर जो है मैंने रफली चॉप कर लिए हैं, क्योंकि इससे हम ग्रेवी बनाएंगे और जब ये ग्रेवी तैयार हो जाएगी तो उसके बाद फिर हम इसको स्ट्रेन करेंगे प्रॉपरली। तो बस उसकी तैयारी अब मैं कर रही हूँ। यहाँ पे शामी कबाब का मसाला जो है ये सारा गल गया था, जो दाल है वो अच्छी तरह से गल गई है। और अब मैंने चूल्हा तेज़ कर दिया है, क्योंकि अब इसके पानी को मैं ड्राई करूँगी। जितना मैक्सिमम ड्राई हो सकता है उतना करना है हमने, नहीं तो फिर कबाब जो है वो बहुत सॉफ्ट बनते हैं और फिर टूटने लग जाते हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है ऑयल
और ऑयल में मैंने ये डाल दिए हैं चिकन के पीसेस जो हमने मैरिनेट किए थे, और बस इसको हम फ्राई कर लेंगे और पूरी तरह से इसको हमने कुक कर लेना है, मतलब ज़रा सी भी कसर नहीं रहने देनी। ये देखिए पूरी तरह से कुक हो गए हैं। और यहाँ पे ये जो शामी कबाब का मसाला है ये भी बिल्कुल तैयार हो गया, सारा अच्छे से ड्राई हो गया। और इसको बस मैं ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी ताकि उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा चॉप कर सकूं। आप ये देखें कि मैंने ज़्यादा ऑयल नहीं लिया इसके लिए, बहुत थोड़ा सा ऑयल लिया, क्योंकि जो बटर चिकन होता है उसमें हम बटर से क्रीम से जो है वो फ्लेवर बनाते हैं, तो ज़्यादा ऑयल डालने का फिर फ़ायदा नहीं है। और यहाँ पे मैंने लिया है ऑयल, और ऑयल के साथ अब मैं डाल दूंगी इसमें बटर, और जो अनियंस हमने चॉप किए थे वो मैं डाल दूंगी। ये हम ग्रेवी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, और चिकन जो है वो हमने रेडी कर ली है। और अनियंस को आपने बस इतना सा भी सौते करना है कि वो बिल्कुल ट्रांसलूसेंट से हो जाएं, कलर बस उनका चेंज हो, अभी आपने ब्राउन नहीं करने। जब देखें कलर चेंज हो गया तो मैंने इसमें डाल दिए हैं ये काजू। और अगर आपके पास ये बैलेंस नहीं है वे करने के लिए तो फिर आप ऑलरेडी मेजर्ड चीज़ें जो है वो ख़रीद लें। ये भी इसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी क्वांटिटी। ये देखिए हमने इतना सा फ्राई किया है कि जो अनियन है ना उसके किनारे बस गोल्डन हुआ, पूरा अनियन आपने गोल्डन नहीं करना। इसको मैंने मोटा मोटा चॉप किया था अनियन को, और अनियन के साथ साथ जो काजू हैं वो भी थोड़े से टोस्ट हो जाएंगे। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया था गार्लिक पेस्ट जो मैंने बनाया था, और बस उसको इतना सा स्टर फ्राई करें कि उसकी जो रॉ स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और उसका एक गार्लिक का जो एरोमा होता है वो रिलीज़ हो जाए। हमने कोई भी चीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा ब्राउन नहीं करनी है। अब बस इसमें हमने डाल दिए हैं टमाटर, और इसके साथ थोड़ा सा मैं पानी ऐड करती होती हूँ, क्योंकि अगर मैंने टमाटर जो है वो गलाने हैं जल्दी जल्दी तो मुझे लगता है कि पानी डालने से ज़रा प्रोसेस जो है वो स्पीड अप हो जाता है। तो थोड़ा सा मैंने डाल दिया है पानी, और अब इसको लिड से कवर करके मैं रख दूँगी पकने के लिए। मीडियम से लो फ्लेम पे रख दूँगी और इसको चेक करती रहूँगी। और उतनी देर में मैं ये ले रही हूँ ब्रेड स्लाइसिस, और इनके मैं क्रम्स बना लूँगी। ये मैंने लिया था हॉमर का फूड फैक्ट्री, और ये बहुत अच्छा है, और जो सऊदीया में रहते हैं उनके लिए प्राइस बता रही हूँ, आई थिंक 199 का मैंने लिया था सेल पे। और बहुत ज़्यादा फंक्शन है इसके, इससे मैं सैलड भी बनाती हूँ, चॉप भी करती हूँ, ग्रेट भी करती हूँ, मिन्स भी करती हूँ, मुझे बहुत पसंद आया है। और यहाँ पे मैंने जो ब्रेड स्लाइसिस 3 लिए थे उनको मैंने अच्छी तरह से क्रम्स में कन्वर्ट कर लिया। और आप ये देखें रात के 11 बज रहे हैं और बस शहजाद आने वाले थे, तो मैं जल्दी जल्दी काम निपटा रही थी। और जब भी कोई मशीन ऑन होती है तो ये टॉडलर्स जो है आके खड़े हो जाते हैं, इनके लिए बहुत फैसिनेटिंग होती है। और अब यहाँ पे मैं हरी मिर्च और धनिया जो है वो उसको चॉप कर रही हूँ। अपनी मर्ज़ी से ले लें, धनिया 1 हैंडफुल ले लें, और जो हरी मिर्च है वो आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले लें। और ये जो क्रम्स हैं ये भी मैंने डाल दिए हैं इसमें कबाब मसाला में, और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आपको लगता है कि आपका कबाब मसाला बिल्कुल ठीक बना है, ज़्यादा ड्राई नहीं, ज़्यादा मतलब सॉफ्ट नहीं है, तो फिर आप उसमें क्रम्स नहीं डालें। और अगर आपको लगता है कि बनाने के बाद टू सॉफ्ट हो गया तो ऑब्वियसली क्रम्स डालें। और अगर आपको लगता है कि टू ड्राई हो गया तो एक अंडा डाल दें, तो उससे बड़े अच्छे सॉफ्ट से क्रीमी से कबाब बनते हैं। मुझे हमेशा से लगता है जितना मर्जी मैं ड्राई कर लूँ, मुझे लगता है थोड़ी सी कसर रह गई है। कुछ चीज़ें होती है ना कि आप नहीं एक्सपर्ट हो सकते उनमें, तो एक मुझसे आटा नहीं ठीक गूंथता और एक मुझसे जो शामी कबाब, मुझे हमेशा ये वहम रहता है कि ये थोड़े से सॉफ्ट रह गए हैं, और एक्चुअल में रह गए होते हैं। तो जब से मैंने इसमें ब्रेड क्रम्स डालने शुरू कर दिए मेरी लाइफ आसान हो गई है। आई थिंक वीडियो में स्किप हो गया, मैंने एक छोटी सी प्याज, भी बहुत छोटी सी प्याज, क्योंकि आपको पता है वो भी पानी छोड़ती है, तो जस्ट टेस्ट के लिए मैंने जो है जितनी छोटी से छोटी हो सके वो लेके मैंने एक इसमें डाली थी। और अब इनकी मैं कबाब शेप कर रही हूँ, और इनको अभी मैं फ्राई नहीं करूँगी क्योंकि जो बन रहा है बटर चिकन उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बनता ही नहीं है। तो बस मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी इस तरह से कि बटर पेपर, फिर उसके ऊपर कबाब, फिर बटर पेपर, फिर कबाब, ताकि आपस में एक दूसरे से स्टिक ना करें। ये देखें ये ग्रेवी हो गई है प्रिपेयर, और सारा पानी ड्राई हो गया है, और ये जो वेजीज़ हैं हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं और मुशी हो गई हैं। अब इसको आपने ब्लेंडर में ब्लेंड करना है। ये मैंने मिस्टेकनली इसको चॉपर में डाल दिया था। हमें फ़ाइन, बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट चाहिए इसकी। जितनी पतली पेस्ट होगी उतना स्ट्रेन करना आसान होगा और वेस्ट कम बनेगा इसका। और ये अब शिफ्ट हो चुका है ब्लेंडर में। और इसके साथ मुझे काफ़ी एक्स्ट्रा पानी भी ज़ाहिर ऐड करना पड़ा था क्योंकि वो थिक सी मुशी सी जो है वो पेस्ट है। और ये देखिए अब मैं इसको स्ट्रेन करती जाऊंगी।
और कोशिश करनी है कि जितना मैक्सिमम स्ट्रेन हो जाए। इस पूरे के पूरे बड़े स्ट्रेनर में से सिर्फ 1 टेबलस्पून वेस्ट बना था। सो ब्लेंड करने पे डिपेंड करता है कि फ़ाइन ब्लेंडिंग करें इसकी। और जो बटर चिकन होता है यही उसकी सीक्रेट टिप है और ये सीक्रेट स्टेप है उसका। इसलिए कि बटर चिकन से हमें नॉर्मली यही पता है कि बटर डलता होगा, क्रीम डलती होगी, लेकिन जो उसका स्मूथ एंड वेलवेटी टेक्सचर होता है ग्रेवी का, वो हम कैसे अचीव करते हैं, वो हम इसी तरह स्ट्रेनिंग के थ्रू करते हैं। ये देखें कितना सा बस वेस्ट है और सारा एक्सट्रैक्ट जो है वो उसके अंदर जा चुका है, सिर्फ जो ग्रेन्स हैं वो हमने निकाल दिए हैं। अब इसमें हम स्पाइसेस ऐड करेंगे। सॉल्ट मैंने डाला है और ये है गरम मसाला, और उसके बाद मैं कश्मीरी लाल मिर्च जो है वो डालूंगी, और ये मैंने डाली है 2 टीस्पून बिल्कुल फुल करके। और मैं देखूंगी कि इसमें कलर जो है वो मेरी मर्ज़ी का हो गया बटर चिकन का या नहीं। तो फिर उसके बाद मैं 2 टीस्पून और डालूंगी। ये डिपेंड करता है कि टमाटर आपके पास बिल्कुल रेड रेड वाले हैं या नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे जो टमाटर हैं वो बिल्कुल भी रेड नहीं होते हैं। तो इस वजह से मैंने 4 टीस्पून डाला है। अगर आपके टमाटर ज़्यादा रेड हैं तो 2 से स्टार्ट करें। और साथ में मैंने एज़ यूजुअल शुगर डाली है, क्योंकि जिन चीज़ों में टमाटर ज़्यादा डालते हैं वहाँ पे उनकी खटास को रोकने के लिए आप डाल देते हैं शुगर। यहाँ पे मैंने ऐड किया है विनेगर। ये बिल्कुल भी इसको खट्टा नहीं करेगा, इसका फ्लेवर इन्हांस करेगा। और मुझे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं कि बिरयानी का लोग पूछ रहे थे कि आपने इतने टमाटर डाले हैं वो खट्टी हो गई है जिस वजह से आपने टमाटर डाला है। तो बिल्कुल भी नहीं, हर चीज़ का एक परफेक्ट बैलेंस होता है। और आप देखें बहुत से लोगों ने उसको ट्राई किया और किसी ने नहीं कहा कि वो तो खट्टी बन गई थी। तो ये बस बैलेंस क्रिएट करना होता है इंग्रेडिएंट्स का। मेरे साथ साथ आप भी सीखते रहेंगे सब चीज़ें। अभी इसमें मैंने डाल दी है थोड़ी सी टोमेटो प्यूरे, और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपने नहीं डालनी है तो आप ना डालें। मुझे लगता है इससे फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अभी मैंने इसको टेस्ट कर लिया। फाइनल टेस्टिंग के बाद मैंने इसके ऊपर लिड रख के कवर कर दिया है और इसको मैं अच्छा सा जो है वो पकने दूंगी। तकरीबन 15 से 20 मिनट मैंने इसको हल्की आग पे सिमर किया था, ताकि जो ड्राई स्पाइसेस हमने डाले हैं वो ग्रेवी में अच्छी तरह से इन्फ्यूज़ हो जाएं। फिर उसके बाद मैंने इसमें ये फ्राई किया हुआ चिकन डाल दिया है और साथ में मैंने इसमें डाल दिया है बटर। और अब मैं इसमें फ्रेश क्रीम डालने लगी हूँ। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम इस तरह से मिलती है तो वो आप ऐड कर लें, नहीं तो अगर व्हिपिंग क्रीम भी है तो वो भी आप डाल सकते हैं। और बस वो मीठी नहीं होनी चाहिए। रिज़ल्ट दोनों का सेम ही आता है, क्योंकि उनको हमने क्रीम को कुक करना है और हमें ज़रूरत ही नहीं है उसको फ्लफ अप करने की, तो वो एक ही रिज़ल्ट देती हैं। और ये देखिए मैंने क्रीम डाल दी है और अब हम इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। बटर को भी हम साथ साथ करें मेल्ट इसके अंदर। और ये करके हमने इसको अच्छी तरह से पहले आप मिक्स कर लें कि बटर मेल्ट हो जाए। तो फिर आप इसको सिमर कर दें मज़ीद 5 से 7 मिनट्स तक। और जब तक आपको लगता है कि ये जो चिकन है इसके अंदर भी ज़रा अच्छी तरह से ग्रेवी इन्फ्यूज़ हो गई है। ओवर कुक नहीं आपने करना कि चिकन जो है वो बिल्कुल ड्राई ना होना शुरू हो जाए। और फ्राई करते हुए भी आपने ख्याल रखना है कि उसको ड्राई नहीं होने देना, बस सक्यूलेंट सा जूसी सा चिकन अच्छा लगता है। और ये आप ये देखें कि ये इसका लास्ट सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, जो कि है मेथी। इसका मेथी का बिल्कुल भी स्मेल या टेस्ट नहीं आता, लेकिन एक अजीब सा फ्लेवर देती है, जो आप जब बनाएंगे तो आपको आइडिया होगा। हमारी फैमिली इस बटर चिकन की इतनी बड़ी फ़ैन है कि जब से ये रेसिपी मेरे हाथ लगी थी उसके बाद से हम कभी ये नहीं ऑर्डर करते कम से कम, क्योंकि वो कहते हैं अपनी तारीफ़ खुद नहीं करनी चाहिए। लेकिन मुझे एक्चुअल में यही लगता है कि रेस्टोरेंट से बहुत ज़्यादा बेटर मैं बनाती हूँ, और मैंने किसी भी रेस्टोरेंट में इतनी अच्छी बटर चिकन कभी भी नहीं खाई है। और अब बस मैं इसको डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने आप सबके लिए पिक्चर्स भी लेनी है। इसको मैंने डेकोरेट करके, यूजुअली मैं घर में कोई भी चीज़ बनाती हूँ तो मैं उसको इस तरह से डेकोरेट नहीं करती, जल्दी जल्दी बना के सर्व करती हूँ। लेकिन जब से मैंने चैनल बनाया मैं थोड़ा सा उसको डेकोरेट कर देती हूँ। लास्ट में मैंने थोड़ी सी मेथी जो है वो और स्प्रिंकल की है। और अब मिडनाइट हो रही है और मैं थक गई हूँ और मेरे से मिस्टेक्स हो रही हैं। मेथी सारी नीचे गिर गई थी। अब जो क्रीम मेरे पास थोड़ी सी बच गई थी उसमें मैंने डाला था पानी और पतला कर लिया था, ताकि इस तरह से मैं उसको ऊपर पोर कर सकूं। और ये बटर के छोटे छोटे से चंक्स काटे हैं डेकोरेट करने के लिए, और ये भी मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं। और ये है बटर चिकन का क्लोजअप, जिसमें आपको अब इसका एक्चुअल कलर नज़र आ रहा है। ये देखें कितना प्यारा रिच सा डार्क ऑरेंज सा कलर है और क्रीमी टेक्सचर है। तो अब चलते हैं फैमिली डिनर टाइम की तरफ। नहीं सॉरी, मैंने आपका डिज़ाइन ख़राब कर दिया है, लेकिन चम्मच की भूख ने जो है ना दवाई फेर दी है। तो मैंने यही करना है ऑब्वियसली। रोटी कम खा के स्पून चिकन भी तो डालें।
आपको दूँ डाल के थोड़ा सा? अच्छा, मैं दिन से कचूमर सैलड भी बनाऊँ, लेकिन फिर बस हो गई थी हिम्मत। कोई बात नहीं। इसे और खाने के इसके साथ जो है किसी चीज़ की और ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो मुझे क्या बनाना है? मुझे बताओ। बहुत मजे से बनाए। थैंक यू। क्या मज़ेदार मलाई की तरह है। है ना, बटर चिकन से ही बटर है, बटरी है। आपने भी बताना है, बताओ। जो है ना, माउथ में मेल्ट हो गया। हाँ। चावल नहीं मैं सुनो आपको ना मम्मा मतलब ग्रेवी बनानी ना तो आप ऐसे ही बनाए, ठीक है। ऐसे ही सूखी ग्रेवी बनाए तो समझ में आनी चाहिए। मज़ा आ रहा है तेरे को? थैंक यू। I suggest कि मज़ा आ आप एक गया। रोबोट रखें। एक्सीलेंट। थैंक यू। I suggest कि आप एक रोबोट रखें और आप उसको कह दें कि ना आप उसने जो है ना बटर चिकन बनाना है। जब भी आप उसको कमांड देंगे कितना बनाना है और किस बोल में डालना है, किस तरह बनाना है, और वो बनाना शुरू कर देगा आप। और and we'll have butter chicken for years. विशु कैसा है खाना? कैसे खाना है मिशु? ये अच्छा, आपको मज़ा आ रहा है? अच्छा, सही वीकेंड डिनर है ये। मिशु कितना मज़ा आ रहा है? मिशु सर पकड़ के बैठा हुआ है, खाना पड़ रहा है। मिशु यम्मी? वाटर दूँ?